खजूर का बीज हवा से उड़ता हुआ जमीन पर आ गिरा। तेज धूप से बीज तड़पने लगता है। तभी एक ऊंट आता है और अपने मुंह से बीज को पानी देता तो बीज धीरे धीरे अंकुरित होता है। अब हर रोज और सभी जानवर भी पास की झील से पानी भरकर पौधे पर डालने लगते हैं। कुछ ही साल बाद मजबूत और लंबा खजूर का पेड़ बन गया। फिर ऊंट और सभी जानवर ने उसी पेड़ के नीचे अपना बसेरा कर लिया। एक दिन एक आदमी पेड़ को काट कर ले जाता है। बेचारे जानवरों का घर उजड़ गया, लेकिन अगले दिन उसी कटे हुए पेड़ से एक नया खजूर का पौधा उगाया। लेकिन ऊंट रोने लगा। फिर लाइक सब्सक्राइब नहीं किया।